सुनो, हाँ बोलो। सुबह शाम एक बार दिख जाया करो मुझे। वाह क्या बकचोदी है, तुम बस इन्हें सुबह शाम देखो क्योंकि ये दोपहर में किसी और को देखने जाते हैं। क्यों? वो डॉक्टर ने कहा है दवाई टाइम से लेते रहना। भोसड़ी कि तुम लोग कौन से नशे में रहते हो। वैसे इस दवाई को लेना कैसे है, दूध से, पानी से या फिर? समझ रहे हो ना? सही खेल गया बेंच। यही नहीं, अभी और सुनिए। कहा है दवाई टाइम से लेते रहना। अगर दवाइयाँ ऐसी होती हैं तो हर कोई लेना चाहेगा, तो इसलिए अपने दवाई की पुर्जी को जरा हिफाजत से रखना, वरना किसी के हाथ लग गई तो वो तीनों टाइम लेगा, सुबह, दोपहर और शाम। भैया जी आप तो देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।